तो हेलो गाइस लोग, हम लोग आ चुके हैं। आज हम लोग बहुत दिन बाद खेलने वाले हैं माइनक्राफ्ट। सॉरी, क्योंकि मेरा तबीयत खराब हो गया था, इसलिए मैं डाल नहीं पा रहा था वीडियो। अरे यार, इसको भी नहीं था। तो फिर हम लोग अभी स्टोन को माइन करते हैं। हम लोग एक ड्रेस बनाने वाले। हम लोग एक पैंट अब हम लोग को एक पैंट बनाना है। ठीक है, रुको, हम लोग एक ड्रेस ही बना लेते। अब हम लोग अरे यार, बारिश को भी अभी आना था। तो गाइस लोग, मेरा कान फट रहा है तो मैं पॉज कर रहा हूँ। तो गाइस लोग, हम लोग सोने जाते हैं। एक मिनट। तो तो गाइस लोग, यहाँ पे सुबह हो चुकी है, लेकिन अभी भी बारिश ही हो रहा है। अब हम बारिश रुक चुका है तो हम लोग बाहर जा सकते हैं। ठीक है, हम लोग बाहर आ चुके हैं। तो यहाँ एक ज़ॉम्बी है। तो हम लोग ज़ॉम्बी से डरते हैं, तो यहीं पे रहते हम लोग। वहाँ बाहर दिखते थे। ठीक है, तो वह लोग, मेरे पास एक बच्चा था तो उसको भी यहाँ लगा दिए थे। एक मिनट, देखा जाए तो अरे ये क्या हुआ, मेरे पास बेडरॉक कैसे आ गया? तो कोई ग्लिच होगा, लेकिन अच्छी बात है, मेरे पास बेडरॉक आ गया। देखा जाए तो असली है या नकली है? देखा जाए, साला असली है। सबसे पहले तो हम लोग गेट बंद करेंगे। ये क्या हो गया? गाइस लोग, लग रहे हैं मेरा ना, पता नहीं क्या हो गया। ये लोग लगते हैं ना, तो गाइस लोग, हम लोग सफर में आ चुके। तो गाइस लोग, हम लोग आ गए। हम लोग हैकर है, हम लोग हैकर है इस गेम में।
ये मजा आ रहा है। हूहू ये बहुत मजा है इस गेम में। यो ये वूहू आए ये क्या हो रहा है?